सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। एंड गाइस, कैसे सभी अच्छी हो? इस ब्लॉग में आपका स्वागत है न्यू। और गाइस, अपने पास है अभी अपना ट्रैक्टर, देख सकते हो। और ये डीजे काश दिए ट्रॉली गाइस, अभी ट्रैक्टर से देख सकते हो। यहाँ पे डीजे लगा हुआ है। और गाइस, अभी आपको ये चला के दिखाते हैं, तो चलाएं। एक एक दो तीन। गाइस देख सकते हो क्या चल रहा है अपना। और गाइस, अपना ट्रैक्टर में बज लिया अभी सॉन्ग। और गाइस, आपने भी सॉन्ग देख लिया होगा कैसा बज लग रहा है, ये जरूर बताना गाइस। एंड गाइस, और देख सकते हो। और गाइस, इधर अपना धरा हुआ है सिलेंडर गंदे, यहाँ पे सिलेंडर कम कर लीजिए। ये एक सिलेंडर हमारे पास भी है। एंड ये देख सकते हो गाइस, इसको बंद करके आपको बताते हैं डीजे को। एंड गाइस, ये बंद कर दिया है, इसको चालू करते हैं इस डीजे को। Welcome to MC Music. देख सकते हो। हाँ गाइस, ये भी बंद करके चालू करना, आपने समझो कि ये फोन में ऐड कर। Welcome to KTRS Music World. गाइस, Bluetooth mode. और गाइस, ये भी बहुत चीज तो धरी हुई है, नहीं क्या टेढ़ी धरी हुई है। इसको सीधा करूँ जरा, ऐसा रहना चाहिए। हाँ, और गाइस, सभी लगाते हैं अपने ट्रैक्टर में। इसमें आने दो मेरे को, आने दो बस लग गई। चलो और गाइस चलो। हाँ कर दिया, ये ऊपर चली गई। मैं आपको बता रहा था, चलिए लगा दिया देख सकते हो। एंड गाइस, इसको थोड़ा चलाते हैं। ये भी चार्ज हो गया, चार्जर से देख सकते हो। और गाइस, अभी अपने इसको ट्रैक्टर से स्टार्ट करिए। अभी यहाँ पे इसे काटना पड़ेगा। एक काम करता हूँ, सामान है इसको यहाँ पे वेरी इंटेलिजेंट आई एम। टर्न कर दे लगता पानी दे कुछ पानी दे इतना नो जस्ट नाउ स्टैंड। देख सकते हो। हाँ, इसको काट दो गाइस, तो ये पूरा इसके ऊपर घटाता है दीजिएगा इसको बस। एंड चलो, कुछ नहीं करना, ट्रॉली को लगाते हैं अपनी। एंड चलो कुछ चलते हैं। अरे यार, अपने को उठाना पड़ेगा, लिफ्ट नहीं है। अगर आपके 1000 कमेंट आ गए तो गाइस लिफ्ट ही बनाएंगे अपन अपने ट्रॉली की। हमारी इस वीडियो में व्यूज तो आते ही नहीं। 1000 कमेंट आएंगे कहाँ, ये बताओ मेरे को। मैं बताओ यार, ये तो बताओ मेरे को। अबे यार। और गाइस, सभी फ़ोन हो रहा है लो बैटरी एंड चार्ज, इसलिए गाइस फ़ोन को चार्ज लगाते हैं। अब इस डीजे को चलाते हैं यहाँ से। इसको बंद करो, पहले ऑफ करो इस डीजे। डीजे को ऑफ कर दिया है डीजे को। एंड गाइस, इसको लगाते हैं इसकी सही जगह पर, इसमें अंदर जाने दो। ये देखना गाइस, अगर अपने इसको सही कर दो, ये देखना कितनी लो पूरा आ गया नीचे। इसको थोड़ा करो तब से देखो कितनी थोड़ी सी जगह बची है इसमें। एंड गाइस बाय, इसको बंद कर दीजिए। चलो जान दो, ये लगा दिया दीजिए। एंड गाइस, नहीं कर रहे तुम चीजों भाव रोज करो। आज देखो आज करे बड़ा करता और गाइस, यहाँ पे इनकी आंटी खेल रही है अभी भी, देख सकते हो खेल रहे हैं। और गाइस, कैरम बोर्ड एंड ट्रैक्टर गिरा हुआ है यहाँ पर अपना। और बाबा भी आ चुके हैं, ये देख सकते हो, ये रहे। एंड अब मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। और गाइस, वीडियो पर 100 के व्यूज आ गए।
तो लिफ्ट लगाएंगे और 1000 कमेंट। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड बाय। क्या हुआ यार? ओके